बांग्लादेश में हिंदू और अल्पसंख्यकों पर हो रहे हमलों को लेकर एआईएमआईएम प्रमुख और हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने खुलकर चिंता जाहिर की है। ओवैसी ने साफ शब्दों में कहा है कि बांग्लादेश के मौजूदा हालात सिर्फ वहां के लिए नहीं बल्कि भारत की सुरक्षा के लिए भी गंभीर चुनौती है। उन्होंने आईएसआई से लेकर चीन तक भारत विरोधी ताकतों की मौजूदगी का भी जिक्र किया। ओवैसी ने रविवार को बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों पर हुए हमलों की कड़ी निंदा की। उन्होंने खासतौर पर दीपू चंद्र दास और अमृत मंडल की हत्या का जिक्र करते हुए कहा कि एआईएमआईएम इन हत्याओं की सख्त शब्दों में भर्त्सना करती है। ओवैसी ने कहा कि बांग्लादेश एक धर्मनिरपेक्ष बांग्ला राष्ट्रवाद के विचार पर बना था और आज यहाँ करीब 2 करोड़ अल्पसंख्यक रहते हैं जो मुसलमान नहीं है। उन्होंने उम्मीद जताई कि भारत और बांग्लादेश के रिश्तों में तनाव नहीं बढ़ेगा और बांग्लादेश के अंतरिम सरकार के प्रमुख मोहम्मद यूनुस यह सुनिश्चित करेंगे कि वहां रहने वाले सभी अल्पसंख्यकों की सुरक्षा की जाए। ओवैसी ने साफ कहा कि बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों के खिलाफ जो कुछ भी हो रहा है वह उनके संविधान और संवैधानिक जनादेश के खिलाफ है। इसके साथ ही ओवैसी ने भारत सरकार की उस नीति का समर्थन किया जिसके तहत भारत बांग्लादेश संबंधों को मजबूत बनाए रखने के प्रयास किए जा रहे हैं। लेकिन ओवैसी का बयान यही नहीं रुका। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि बांग्लादेश में स्थिरता भारत की सुरक्षा के लिए बेहद जरूरी है, खासतौर पर भारत के पूर्वोत्तर राज्यों के लिए। ओवैसी ने कहा कि बांग्लादेश में हाल ही में एक लोकप्रिय क्रांति हुई है और अगर फरवरी में चुनाव होते हैं तो उम्मीद की जानी चाहिए कि भारत और बांग्लादेश के रिश्ते और बेहतर होंगे। लेकिन इसके साथ ही उन्होंने बड़ा दावा करते हुए कहा कि हमें यह भी याद रखना चाहिए कि आईएसआई, चीन और वे सभी ताकतें जो भारत की दुश्मन हैं अब बांग्लादेश में सक्रिय हैं। यानी ओवैसी का साफ संदेश है कि बांग्लादेश के हालात को केवल मानवाधिकारों के नजरिए से नहीं बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा के चश्मे से भी देखना जरूरी है। हालांकि ओवैसी ने उस मुद्दे पर बात करते हुए भारत के अंदर की घटनाओं का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि बांग्लादेश में जो हो रहा है वह गलत है, लेकिन हमें अपने देश में हो रही घटनाओं को भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ओवैसी ने उदाहरण देते हुए बताया कि 24 दिसंबर ओडिशा के संबलपुर में पश्चिम बंगाल के एक मजदूर की पीट कर हत्या कर दी गई। वहीं उत्तराखंड में एमबीए कर रहे एक आदिवासी छात्र एंजेल चकमा की भी मारपीट कर मौत हो गई। ओवैसी ने कहा कि ये घटनाएं इस बात का उदाहरण है कि जब कानून का राज कमजोर होता है और बहुसंख्यक आधारित राजनीति हावी हो जाती है तो इस तरह की लिंचिंग सामने आती है। उन्होंने कहा कि चाहे बांग्लादेश हो या भारत, हर तरह के हिंसा और लिंचिंग की निंदा होनी चाहिए। अब सवाल यह है कि क्या बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों पर हो रहे हमले भारत के लिए आने वाले समय में एक बड़ी कूटनीतिक और सुरक्षा चुनौती बन सकते हैं? आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं? कमेंट करके अपनी राय जरूर लिखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।